अमेज़न जंगल में पाए जाने वाले 3 सबसे खतरनाक जानवर। नंबर 1, जगुआर। अमेज़न जंगल पर पाए जाने वाले जगुआर इतने खतरनाक होते हैं कि ये साला मगरमच्छ को भी नहीं छोड़ता और इसका वजन 70 किलो तक हो सकती है और एक तरफ से ये पूरे अमेज़न जंगल पर राज करती है और इंसानों के लिए तो ये बहुत ही खतरनाक है। नंबर 2, पॉइजन डार्ट फ्रॉग। अमेज़न जंगल में पाए जाने वाले ये रंग बिरंगी मेंढक देखने में तो बहुत ही खूबसूरत होती है और जितनी ये देखने में सुंदर है उतनी ही खतरनाक भी है और ये मेंढक अगर किसी इंसान को काट ले तो उसका मौत होना निश्चित है। और तीसरी जानवर पर जाने से पहले अगर आप इंडिया से हैं तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करिए और अगर आप पाकिस्तान या दूसरे कंट्री से हैं तो कमेंट करिए। मैं देखना चाहती हूँ कितने सारे लोग हमारे इंडिया से हैं। नंबर 3, जायंट सेंटीपीड। देखने में तो ये खतरनाक है और है भी खतरनाक। ऐसा जाना जाता है अगर ये किसी इंसान को काट ले तो उस इंसान की जान भी जा सकती है। और आपकी स्कूल की फेवरेट मैडम का नाम कमेंट में जरूर बताना।